नमस्कार फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज वीडियो में आपण सहित शेयर करुच्ची गोटे होममेड कफ सिरप। आपण मैंने तो जानी जे शीत दिन मानक थंडा काश कफ गोटे कॉमन समस्या प्रायतः सबू छोट पिला होता है। खाली जे छोट पिला होता है से कथा नुहे, बड़ लोक भी होता है। जितेबले भी थंडा काश कफ हो नेचुरल वे रे ताकू ठीक करने चेष्टा करूँ, कहीं नेचुरल वे रे से सब ठीक कले कौन साइड इफेक्ट हो न थाए और बहुत भल रिजल्ट मिली थाए। देखो से आपको नवाक हम कि फ्रेश तुलसी पत्र और कि पुदीना पत्र प्रथम ताको 2-3 थर धोईदेवे। तापर देखु कि गोलमरीच 8-10 टी लवंग, 2 खंड डालचीनी, 4टी गुजराती और खंडे अदा मु नहीं। यू को आम नॉर्मली आम रोषे व्यवहार करें। आम खाद्यर टेस्ट बहुत भल आसी थाए। ता छड़ा आम स्वास्थ्य ये सब जिनस बहुत भल होता है। ताको भल भाव में तार पाउडर बनई दबा। तापर आम नेक्स्ट प्रोसेस को जिबा। जितेबले भी मो घरे मो पिला मानकु ठंडा कि काश कि कफ होता है, मुझे उपाय रे से सब को ठीक करने चेष्टा करें और भल रिजल्ट मिली थाए। आपण माने निश्चित भाव में ट्राए करंतु, देखिए बहुत भल रिजल्ट मिलिबो। ता सहित आपणकर पेट जनित समस्या ठीक हो, जमीक जदि आपणकर गैस एसिडिटी समस्या अच्छी, डाइजेशन होनी, से सब ठीक हो। देखो ताको भल भाव में छेचिकी से जूस बाहर करवा। आपण जी क्वांटिटी बनइबे से हिसाब रे आपण जूस बाहर करेंगे आउ चेष्टा करेंगे गोटे दिन रे ताको सरैबा पई। तापर से आम ऐड करवा 2 चुटकी हलदी। हलदी रे बहुत मात्रा रे एंटीबैक्टेरियल, एंटी फंगल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज अच्छी। आपणकर गलारे थिबा सब प्रकार इन्फेक्शन को ठीक करि थाए। तापर देखो जो पाउडर बने की रखी ड्राई मसलार से सब को से ऐड करदबा। तापर से आधा छोट चमच अँलार पाउडर ऐड करवा। अँलार पाउडर भी आप निजे बनई पारे घरे। तापर आधा छोट चमच मुलैठी पाउडर ऐड करवा। मुलैठी पाउडर आपको मार्केट रू मिल जाव। मुलैठी पाउडर बहुत भल होता है आम गलापाई। गलार थिबा विभिन्न प्रकार इन्फेक्शन को ठीक करि थाए आउ टॉन्सिल जदि बढ़ी जाए से सब को भी ठीक करि थाए। तापर आम से कौन करवा ना 2 चमच महू मिसेइबा। महू केते भल आपण मन तो जानी थिबे, भल भाव में ताको मिक्स करवा। देखंतु सब बेले कफ सिरप छोट पिला दबाटा ठीक ही न थाए। तो से आपण मैंने चेष्टा करूँ यही उपाय रे छोट पिला मानकर किंबा बड़ लोक मानकर काश को कफ को ठीक करने। टेस्ट भी बहुत भल आसी थाए। आपण मैंने थरे ट्राए करके देखंतु, देखिए आपण सबुदिन जितेबले भी काश कफ हम आपको ट्राए करेंगे, बहुत भल रिजल्ट मिलिबो। आपण चाहिए एसबू जिनसर काढ़ा बनईकी भी पी पारे, किंतु सिरपटा बहुत भल काम दब। आपण निश्चित भाव में ट्राए करंतु। आशा करुँच आपको वीडियोटी पसंद आसूची। जदि पसंद आसी लाइक करदे, शेयर करेंगे और मो चैनल को सब्सक्राइब करदे। देखो मुझे से सब को छाणीदेली ये जे आम छोट पिला जदि जो दौरान सिरपटी से जो खदड़ी अंश अच्छी तो से पसंद करेंगे ना, तो से मत छाणा पड़ा। और जो खदड़ी अंश बाहर ताको आम फोपाड़ा ना, ताको आम जो नाली चा कर पकईकी चा भी करें। रोचे पुणी देखा गोटे नुआ वीडियो रे। टेक केयर, बाय बाय।